दोस्तों, यदि कभी आपके मोबाइल में अगर ऐसा हो जाता है कि आपके मोबाइल से सारे साउंड आने बंद हो जाएं, कोई भी म्यूजिक वगैरह या कोई भी रिंगटोन चलना स्टार्ट नहीं हो, कोई भी आवाज़ आनी बंद हो जाए, तो आप इस ऑप्शन को ज़रूर चेक कीजिएगा। ये ऑप्शन बहुत डेंजरस है और यहाँ से आप पे सारे साउंड मिल जाएंगे। आप रिपेयर कराने से पहले मोबाइल को एक बार इस ऑप्शन को ज़रूर चेक कीजिएगा। देखिए, ये ऑप्शन हर मोबाइल में होता है। देखिए, आपको यहाँ पर इस तरह से देखने को मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी। हर मोबाइल में आपको ये देखने को मिलेगा। आप अगर कभी बाई चांस ऐसा हो जाता है, कोई भी साउंड आपके मोबाइल में नहीं मिल पाता है, तो आप एक बार चेक ज़रूर कीजिएगा। हेयरिंग इसमें आपको मिल जाएगा। ये म्यूट ऑल साउंड, जिसे ऑन करने के बाद आपके मोबाइल में से कोई भी आवाज़ नहीं आती है। देखिए, मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। आपको कोई भी आवाज़ आपको नहीं आएगी, फ़ोन आएगा, कुछ भी। देखिए, सारे साउंड ऑटोमेटिक बंद हो जाएंगे, कोई भी आवाज़ नहीं आएगी, नोटिफिकेशन कुछ भी। और इसको ऑफ़ करते ही सारे साउंड आने बंद हो जाएंगे। वीडियो यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। देखिए, सारी आवाज़ें आने स्टार्ट हो जाएंगी। एंड थैंक यू दोस्तों।